अस्सलाम वालेकुम जी। आगे हैं, क्या हाल चाल है, ठीक हो ना। लेसन नंबर जी 9 है। ऊपर आपने टाइटल पढ़ लिया होना है, हंगर एंड पॉपुलेशन एक्सप्लोजन। ठीक है जी, अब शुरू करते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। व्हाट इज़ इट लाइक टू बी रियली हंग्री। I expect that at some time you have all come home after an energetic game of football or netball, or after a few hours when you have been too busy to eat and said, I am starving. But this hunger did not last long. If your meal was not ready for you after a few slices of bread and butter, you forget about all those hunger pangs. But hunger does not mean missing one meal or even meals for a whole day. It means never having enough to eat. It means when you have had something to eat, at least as much again. It also means a situation in which you are always wondering where the next mile is coming from, or even if there will be a next mile. Author Hopecroft of The Guardian said of starving children after visiting a nutrition center in Kenya. एक भाई ऑथर है होपरक्राफ्ट, उसका नाम है, गार्डियन है। गार्डियन से वो कहता है एंड सेड करता है, जब वो स्टार्विंग चिल्ड्रन जो हैं, जो भूखे बच्चे हैं, उनको देखता है, विजिट करता है एक वो न्यूट्रिशन सेंटर होता है उधर केनिया के अंदर। दे आर they are the children whose eyes stare as if blind, whose legs and arms are like stick of liquorice. उसने कहा जी उनकी आंखें जो है ना वो अंदर को गई हुई हैं, जैसे बहुत कमज़ोर बच्चे नहीं होते जो मतलब समझ रहे होंगे उस तरह के काम शाम करते हैं। हाँ जी, वो सीन था। और जो उनकी टांगे टूंगे थी वो लगा लगा के बस वो जो लकड़ी की तरह ना, लकड़ी की मानत वो हुई हुई थी। अब लगा लगा के मैं वाजा कह नहीं सकता भाई, अब समझ जाना खुद ही। हु नीदर क्राई नॉर लाफ एंड हु वेट 10 पाउंड्स एट द एज ऑफ 2 years। मतलब कि यार उनका सिर्फ 10 पाउंड वेट था और 2 साल के वो बच्चे 2 साल में इतने वो फारग काम कर रहे थे। आप समझ सकते हैं। फेमिनिन हैज़ अ प्रॉब्लम सिंस द बिगिनिंग ऑफ टाइम, कि मतलब जब से वो पैदा हुआ है ना उनमें ये प्रॉब्लम पहले से ही थी। सही है ना। द अर्ली हंटर सर्व्ड ग्रेव शॉर्टेज ड्यूरिंग द विंटर मंथ एंड क्वाइट ऑफ्टन दीज वर सीरियस इनफ टू मीन starvation for him and his family. One of the first records of famine was carved in granite by an Egyptian फेरा। जो हाँ क्या है बोल दे भाई। फेरा। फेरा। अभी इसका मुझे मायना मुझे पता नहीं है, पता तुम क्या है? जैसे कि वो फ़िरौन। अच्छा अच्छा, फ़िरौन। और यार वो मम्मीज़ नहीं होते, वो सीन है। He said during my region the Nile has not been in flood for 7 years. Corn is scarce and food is lacking. Those who ran cannot even walk. मतलब कि वो बंदे जो भाग रहे होते थे अब वो चल भी नहीं सकते थे, इतना कमज़ोरी हो गई थी बगैर खाना पीना खाए हुए उनको। तो खाना पीना खाया करो यार दबा के ज़रा। हैं द फूड बीन्स आर ब्रोकन ओपन एंड एम्पटी। इट इज़ द इट इज़ द एंड ऑफ एवरीथिंग। मतलब कि यार ये उनको लग रहा था भाई कि अब हर चीज़ का ना खात्मा हो गया है, अब हमने बचना कोई नहीं है। सही है। तो वो दुआएं मांगना शुरू हो गए थे। ठीक है, बाकी देखेंगे अगली हमारी वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दो। अल्लाह हाफिज़।